हेलो गाइस, कैसे I'm हो the आप leader लोग? of the आई pack. होप सो आप लोग ठीक ही होंगे I'm the leader of the यार। pack. I'm the leader of सॉरी the यार, मैं pack. आपका I'm the वादा leader पूरा नहीं of the कर पाया pack. रोजाना एक दिन छोड़ के एक दिन वीडियो बनाने का। I'm the पता नहीं leader ये of the pack. बड़े बड़े क्रिएटर्स I'm the leader of the इतने pack. जल्दी जल्दी कैसे कर लेते हैं वीडियो अपलोड। I'm the इनको leader तो of बड़ी the एडिटिंग भी pack. करनी आती है, मुझे तो अच्छे से एडिटिंग भी नहीं करनी आती एडिटिंग। और मैं आपको पूरा बताऊंगा रास्ते में। तो हम एक मैच हारेंगे लॉन वुल्फ का। पहले अपनी नोबरी आईडी से मैच एक मैच हार के हम फिर करेंगे कमबैक। फिर हम उसके अगले मैच जीत के रखते 4 उनका कमबैक करेंगे। ये और मौके करेंगे, क्लिक नहीं करेंगे क्योंकि फुल हमने नोबरा रहना। इस साइड में हमारा एकदम भी भरा हुआ, ये देखो कितना एकदम हमें पसंद है। हम काला वाला लेंगे अब। चलो ले अभी लेते हैं। ये भी हमारा लेवल 3 का बना हुआ है फुल कादा एकदम। ये चिट्टा एकदम काला वाला ले लेते हैं। अब स्किल भी लगा लेते हैं क्योंकि कमबैक फिर करना है ना, तो स्किल अलग से लगानी पड़ती है। तो आज सुइया लगा लेते हैं। सिलेक्ट स्किल में हम लूना और वुल्फ का लगा लेते हैं। और मैक्सिमम पसंद नहीं है तो जे लगा लेते हैं, जे की माइक्रोचिप। जे की माइक्रोचिप की तरह ये मिल चुकी है हमें जे की माइक्रोचिप। सो अब कुछ पेट भी लगा लेते हैं। अच्छा सो क्योंकि मेरे करैक्टर के साथ साथ गाइस पूरे पेट भी अच्छे से खुले हुए, लेकिन मौत एक भी नहीं खुला यार। लॉन्वर सिलेक्ट कर लेते हैं। AI अल्ट्रा एच डी। पता नहीं यार, मैं अब सोच रहा हूँ कि लॉन्वर में हम ये पूरा कमबैक कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। चलो बाद में सोचेंगे। भी हम ये कर लेते हैं कोई अच्छा सा पेट। रोबो भी अच्छा है और फैल्को तो VR के लिए काम आता है। सनसिटिग भी अच्छा है और येती भी अच्छा है। येती भी अच्छा है। सारे मेन स्टॉक अच्छे हैं। हाँ भाई मेरे तो सारे खुले थे। अच्छा मैंने वो शायद वाले बाय के ऑप्शन में क्लिक कर दिया होगा, इस वजह से। की एबिलिटी भी ठीक ही है यार। अब जो भी है मुझे नहीं पता। कम बैक करने चलते हैं अब। सो ब्रो हम कम बैक करने वाले हैं। फुल नोबरा बनना है ना हमने, तो हम ये करेंगे बस। गन भी नहीं लेंगे क्योंकि हमें तो पता ही नहीं गन कैसे लेते हैं। तो नोबरे के सरदार फ्लैश बैक भी फेंक देते हैं। जो गन हाथ में यूं भी नहीं यार। 590 हमारे 590 प्यार। हम 590 से हम नोबरे हमें जल्दी से मारो। बस इतना सही कमबैक था। अब मारते हैं इसको। वीडियो के अंदर जो होगा ना मरता नहीं मर इमोट भी नहीं दिखा सकता। चलो पीसी वाले जो बंदे करते हैं हम भी वही कर लेते हैं। इसका तो ये लगेगा कि पीसी में खेल रहे हैं। अबे बैठ कैसे किया? बैठ कैसे गया ब्रो? ये तो जा नहीं सकता भाई। ये कैसे बैठ गया? अबे यार ये तो खरीद ले। लग जाए यार। मैंने ये नूरों की चीज नोटिस करी है। ये लोगों से बंदा भी लग जैसे बॉडी पे आ जाता है। ये देखो बॉडी मार रहे हैं। फुल बॉडी के सरदार। मैंने एक नहीं थी जो मीन्स में रिकॉर्ड
अपलोड कर दूँ। अबे यार ओए अभी नहीं, ओए अभी नहीं, ओए यार बोधी मार दिया मुझे भी। अब ये दोबारा से मैं करके फेंका था और ये और कोई भी चीज़ नहीं चाहिए इससे, इसके तो बाद ये बताऊँ फिर सब लोग फ्लैश पॉइंट खत्म कर देंगे। हमारी भी जाग कौन सी नस्ल का है तू? पांडा बॉक्स नस्ल का। भाग, अब तो भागेगा। हैं? तो मारो तो सही बनता है। अच्छा मैं बनता है मांगू को तो ग्रीन अकाउंट नहीं करती, वो मारे तो मैं ग्रीन अकाउंट कर लेती है। गाइस आप लोग भी वीडियो पीछे करके देखो, मैंने उसको अच्छा भला वन टैप मारा है। चल भाई जो बुद्ध पैकर में आ जाता। इसमें भी बस ये अगर बोधी ना मारे तो हम इजीली वन टैप मार सकते, अगर बोधी ना मारे तो। वरना तो मुझे लगता है इसने बोधी के बगैर लाना, बोधी के सरदार ने बोधी के बगैर कैसे ये निकल ये सो बनता लगना वाला था लेकिन लगा ही नहीं। मेरे भी बोधी लग रहे हैं क्यों यार। इसको लग रहा पता नहीं कैसे यार। 1-4 का स्कोर हो गया यार। हार जाएंगे ये राउंड भी, ये मैच तो हारेंगे, कमबैक होना ही नहीं इसमें। कैसे तेरा फुल यार इसका बे यार। चलो क्या कहें अब हम इसको, कोई नहीं गाइस, अब कोई नहीं, कोई बात नहीं भाई, कोई बात नहीं। एक और लॉन्स लगाते हैं हम। सेंसिटिविटी हमारी अच्छी थी, ठीक था ये हमारी भी सेंसिटिविटी। नहीं भूया पास का भाई, करीना ने मुझे पसंद कर दिया। यार क्या गाइस, तो हम तो गेम में आ चुके हैं। सिरोक के अपनी गेम में आ चुके हैं वापस से। इनवैलिड लोकेशन गाइस, ये गलत मत सोचना यार, पर बनता है प्लीज यार, गलत मत सोचना। मैं अब वो ना, ये मेरे पास जो बच्चे हैं मुझे अलग से मेहनत करनी होती है। तो जो मेरे पास बच्चे है ना, ये है बड़े गंदे किस्म के। ये लोग ऐसे रोकते गाइस, ये वाला यकीन नहीं करोगे ये कैसे हुआ। ओह हमने तो 4 राउंड हारने थे। तो भाई प्लीज यार कुछ और गलत मत सोच, खुदा का वास्ता। और आपको पड़ा यार गाइस, ये मेरे पास जो बैठा ये अब मैंने फाइनली थोड़ी देर वीडियो खत्म करके बंद करके ना इसको भेजा है, अब नहीं आएगा। अब हम आराम से ब्रो आराम से यार, मेरे फुल मेरे wow very dangerous। ओके ब्रो ये हम तो अच्छी लगा माम, सॉरी ब्रो सॉरी।
सॉरी, हमने तो सिर्फ एक राउंड हमने तो सिर्फ एक राउंड। ये बात है, ये बस हमने ये कंप्लीट करना, फिर ही हम अपन करने में जा सकते हैं। यूएमपी ले लीजिए, यूएमपी को बनता मारना मुझे। पकड़ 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 पकड़। ओके ब्रो, हम मैं फुल मैं गारंटी दे रही, अगर आपको कोई आवाज आई ना तो बस बुरा ना मानिएगा। यहाँ पे आएगा, यहाँ ही आएगा, फिर से मार देती है। मेरा गैस गलत। ओ जी उधर से हम जीत गए। जीती प्लेयर फिर एपिक वाले गन स्विच करते करते हम जा रहे हैं, लेकिन गन स्विच तो हम कर ही रहे हैं, और मैं इसको गन स्विच करते करते मार यार मोदी अच्छे हैं, उसके पास हिम्मत है तो बहुत जस्टिस वाली मोद दिखा। भूया पास कहीं नहीं दिखा, लोली मोद दिखा देखिए नाम जो डर है ये बात। नहीं यार, बुरा ना मानिए, बुरा ना माना करेगा तो बड़ा अच्छा बच्चा नहीं आया। करो पागल है यार, ना मार यार, ना मार लग जा यार, हित नहीं लग रहा, मैं क्या करूं यार ना, हमें सोने बहुत बस। तो ये वाला तो हमने फुल कर लिया। बूया बूया बूया, हमारा इजीली हो चुका है। बूया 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 हमारा और अब हम 4 राउंड का करेंगे। वीडियो लंबी बना यार, इतनी लंबी वॉइस दीजिए, देता तो नहीं हूँ मैं इतनी लंबी, लेकिन चलो 4 राउंड हारते हैं। गल मैं कुछ बोलूँगा नहीं, ताकि ना आप लोग अच्छे से फोकस कर लो। आप अच्छे से फोकस करो, इस वजह से ना बोलूँगा नहीं हो। 3 2 1 स्टार्ट। सेकंड राउंड भी स्टार्ट हो चुका है। अबे इतना नूबड़ा बंदा था, मैं नूबड़ा करूँ फिर भी नूबड़ा बंदा है।
लेकिन कर नहीं रहा। हम जैसे तो स्कोर नहीं है बट चलो अब हम गाइस सिक्स राउंड की शुरुआत हो चुकी है। हमारे लिए भी सिक्स ही नहीं, हमारे लिए नहीं, हमारे लिए सिक्स जाकर ये मार के नहीं बन पाए, कोई नहीं, कोई बात नहीं। एक ही और मैच को बड़ा इजी बना लिया। एक और विकेट लग गया। 3-4 का स्कोर हो चुका है। बस अभी 4-5 पे बन जाए तो मजे ही आ जाएंगे। फर्स्ट बारी में बुरा निकला तो मजा ही आती। यार कहाँ है भाई, कहाँ है तू, कहाँ है तू, कहाँ है तू? ऑफलाइन चला जाए यार, मेरा अच्छा बन जाएगा। कहाँ हो वो? ये चलो खत्म। एक और राउंड बस, एक और राउंड। एमपी और स्कोर 3 ले लेते हैं और दैचर्टी का स्कोर 3, एमपी 50, ये तीनों चलाएंगे। ये क्या हुआ गाइस? मैं तो सच में चला दूं गाइस, मैं सच में चला गया। ये क्या हो गया? बाय बाय, टाटा, मिलते हैं आपको बाद में गाइस।